ऐ मेरी प्यारी गुफा मैं आ गया, ऐ मेरी प्यारी गुफा मैं आ गया, मुझे अंदर नहीं बुलाओगी। अब गुफा बोलती थोड़ी ना है। हाँ तो प्यारे बच्चों, आज हम कहानी सुनेंगे गुफा की आवाज। एक बार एक शेर बूढ़ा हो चला था। शेर सिंह जंगल में जहां रहता था वहां पे भी काफी सारे जानवर थे, लेकिन